हाय फूडीज़, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वेरी सिंपल बर्बन कोल्ड कॉफ़ी की रेसिपी। तो उसके लिए हमने यहाँ पे मेल्टेड चॉकलेट ले लिया और बर्बन को क्रश करके ले लिया। और ये ग्लास को हमने मेल्टेड चॉकलेट में एज को डिप करके और बर्बन के क्रश में डिप कर दिया। और इसको अभी हम अंदर भी थोड़ा गार्निश करेंगे और इसको फ्रिज में रख देंगे। तो अब हम यहाँ पे 2 टेबलस्पून कॉफ़ी लेंगे, 3 टेबलस्पून चीनी लेंगे और 3 टेबलस्पून ही पानी लेंगे, क्योंकि हमें कॉफ़ी कंकॉक्शन बनाना है। तो ये हमने बना दिया। और अब हम यहाँ पे जार में 2 कप दूध डालेंगे, 1 टेबलस्पून कॉफ़ी पाउडर डाल दिया, कॉफ़ी कंकॉक्शन डाल दिया और आइस क्यूब्स डाल दिए और उसको ब्लेंड कर दिया। और यहाँ पे हमने 2 बर्बन भी डाल दिए और ये हमने ग्लास में पोर कर दिया और ये हमने उससे डेकोरेशन कर दिया और चॉकलेट सॉस भी लगा दी। यहाँ पे हमने एक एक बर्बन को भी डेकोरेट में डाल दिया और ये हमारा डिलीशियस कॉफ़ी रेडी है।